Well, main story of the film, the turning points होती हैं जो जो important incidences होती हैं इस फिल्म में और इस character में जो बदलाव आता है वो train पे ही होता है. एक मुलाकात जो होती है वो train पे ही होती है इसलिए. इस फिल्म में मैं एक बहुत ही सिंपल साधारण सा कैरेक्टर है जो बैंकॉक में रहता है, एड एजेंसी में काम करता है और बेसिकली एक ऐसा लम्हा उसकी ज़िंदगी में आता है जहाँ पे उसकी सब कुछ बदल जाता है फॉर बेटर फॉर वर्स. सो इट्स ऑलमोस्ट एक गलती की वजह से उसको कितना पछताना पड़ता है. वो ही लूजेस हिज जॉब, हिज होम, हिज वाइफ. सो मैरिटल अफेयर पर कहानी है. और आप एक मतलब इस तरह की फिल्में काफ़ी की, क्या है मतलब इस तरह से फिल्में आ रही है या? वेल इस मैंने एक्चुअली कसम खाई थी कि मैं नहीं करूँगा, लेकिन ये इतनी अच्छी कहानी थी कि आई कुडंट रेजिस्ट. ये एक्चुअली मेरा पहला रिएक्शन था जब हसन ने कहा कि आई एम गेटिंग यू वन मोर एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर स्टोरी, बट इट्स समथिंग यू कांट से नो टू. सुन लो और देख लो, अगर पसंद आए तो करो, नहीं आए तो मत करो. But it was so hard to resist. I had to do it. Now, how is the experience working for this film? It's been great working for this film. बहुत अच्छी script है, बहुत अच्छी story है. And दो directors हैं. Usually एक director होता है, लेकिन मैं दो directors के साथ काम कर रही हूँ. And it's great. It's been fun. It's been great. Same part. Like Imran is again being repeated. This time also like. आई एम श्योर आपको ये दिखाई देगा स्क्रीन पे कि वी आर वेरी कंफर्टेबल, मी हिम हिज वाइफ, वी ग्रेट फ्रेंड्स ऑफ सेट इज़ वेल. बहुत अच्छा रैपो हमारे बीच है. एंड जब आप किसी के साथ काम करते हैं जिसके साथ आप कंफर्टेबल हैं, तो इट्स ऑलवेज बेटर एंड ऑलवेज ईजियर टू वर्क विद दैट पर्सन. The train हमने इसलिए रखा है क्योंकि the train plays a very important factor in the film. It's probably a character in itself. हमारी पहली मुलाकात होती है ट्रेन पे और उस दिन के बाद हमारी ज़िंदगी में क्या क्या होता है, मेरी लाइफ कैसे बदलती है, उसकी लाइफ कैसे बदलती है. It's a very strong story. It's an intense love story. It's I guess a thriller. So yeah, it's bit of everything in this film. What is the character name? What is character name? Mera naam hai Roma Kapoor is story mein. She's a woman of today. She's a business woman jo Bangkok mein set hai. She's a young woman. Us time se guzar rahi hai jahan uski sabse badi test hogi. So it's a very interesting story. This is a situational song where me and Imran meet at a party and I'm not dancing. It's a Sufi song, beautiful song, but it's more my emotions and mood. So what all you learned and maybe like some mistakes also and if you're trying to learn. Yeah, I learned a lot in Dil Diya Hai. It was my first step, it's my first baby in the industry. So I learned definitely a lot. आपको experience मिलता है camera के सामने, आप इतने दिन shoot कर रहे हैं, हमारा first schedule
I was shooting actually Mukesh Mills, you know, my majority of my film was shot in this location itself. So it brings back a lot of memories and stuff, but it was a great experience. Firstly, my character is a beautiful one. It starts from being Imran's girlfriend to being his wife. It's basically an emotional character, but you will get to see a lot of shades in the character. She's also bubbly, chirpy, and at the same time, there's a good glamour element to it. And at the same time, once you come to the climax of the film, you'll realize that at the end of the day, this girl is a very responsible, mature, intelligent girl. How about the look in the film? What kind of a look you're having? It's of a modern female, and since the story is based in Bangkok, it's slightly more modernized than a regular Bombay urban story. What is this film sounding to the writer? What exactly is the situation in here? Yesterday we were shooting the song of the film, and the song is basically a dance number, a party number, wherein all the three main characters of the film come together. That is Imran, Geeta and me, and wherein the husband is in a way singing to the wife and the girlfriend at the same time. So it has twisted lyrics and a beautiful jumpy number, and we expect it to run well in the clubs. Because there's a twist that happens in the train, the situation that happens in the train, that kind of creates the whole ripples around. So that's why the name of the film is The Train. Mithun is giving great music. I think this is going to be another chart buster. Talented, बहुत talented हैं. इससे पहले उन्होंने जो जो भी albums किए हैं, I've been a very big fan of his. और अभी जो जो music इन्होंने इस film में दिया है, it's par excellence. It's great. The duo directors actually, इनके साथ पहले भी अपने killer किया हुआ है. इनके साथ मैंने killer में काम किया था, तो इनका एक commercial sense है films का. और इस फिल्म की कहानी है बहुत रेलेवेंट है बट वी आर नॉट ट्रीटिंग इट एज अ फिल्म दैट्स गिविंग एनी सोशल मैसेज यस देयर इज अ मैसेज लेकिन एट द सेम टाइम एक कमर्शियल फिल्म है और इसमें जो सीन्स हैं जो जैसे ट्रीट किया गया है इट्स थ्रिलर इट्स गॉट यू नो मिस्ट्री इंट्रीग इमरान लाइक हाउ इज वर्किंग विद हिम एंड पीपल हैव बीन टॉकिंग अ लॉट अबाउट लाइक इमरान लाइक किस एंड ऑल दैट थिंग we'll get to see your modeling. Unfortunately, people will be disappointed on the kissing part of it. But at the same time, we will get to see the real Imran Hashmi, the charmer for sure, because that never goes away. And yes, we have Imran in a different role at the same time. So yeah, this was about it. बाकी लोग बहुत लोग
इस गाने की खासियत मैं कहूँगा कि साउंड बहुत ही अलग है, वॉइस जो नया ट्राई किया है वो बहुत अलग है, गाना अपने आप में ही बहुत ही ग्रो करता है आपके अंदर। मैं कहूँगा कि बहुत ही यूनिक गाना है, बहुत ही अच्छा गाना है, और जिस तरीके से शूट होता है वो भी हमने जिस तरीके का गाना अलग बनाया है तो हमने गाना भी शूट भी उसी तरीके से कर रहे हैं, ब्लैक एंड वाइट सेट लगा हुआ है तो पूरा थीम ब्लैक एंड वाइट सेट का किया हुआ है। जैसे हमने देखा था कि पहले आपने उंगली उठाई एक बार पूरा हाथ है मैंने कहा जब एक उंगली इतना कमाल कर सकती है तो पांच उंगली कितना करेगी तो मैंने इसमें पांच उंगली किया हुआ था। म्यूजिक किसका है और किस तरह से म्यूजिक को समझ कर लेके गाने को डिसाइड किया, कोरियोग्राफी डिसाइड किया? म्यूजिक मिथुन ने दिया हुआ है, और म्यूजिक जब मैंने गाना सुना था तो पहली बार आपको ऐसा लगेगा कि हाँ अच्छा गाना है ठीक है, देन आप दूसरी बार सुनोगे तो आपको अच्छा लगेगा। अब मुझे ऐसा है कि मैं ये गाना मेरी गाड़ी में बजाता रहता हूँ, इतना अच्छा है, ग्रो करता है, ये बहुत कैची गाना है। तो उसी तरीके से हमने मूवमेंट भी रखे हुए हैं कि यू नो वेरी सोफिस्टिकेटेड मूवमेंट, ज़्यादा वो जो टिपिकल हमारे आइटम नंबर्स होते हैं वैसे नहीं किए, सब सूट में है, ब्लैक एंड वाइट सूट में है सब, उस तरीके से वेरी सोफिस्टिकेटेड नाइस कैची स्टेप उसमें रखा। मोस्टली मैं कहूँगा कि मोस्टली ऐसे ही होता है कि सामने वाले स्टार को देख के कंपोज किया जाता है, जो कि अच्छा भी होता है क्योंकि आप एक्टर्स को स्ट्रेस नहीं देते हो कि उनको ये स्टेप करना है, बेचारे नहीं आ रहा है लेकिन फिर भी आपने आप फोर्स करके उसको बोल रहे हो कि नहीं यही करना है, और तो वो देगा लेकिन एक्सप्रेशन प्रॉपर नहीं दे पाएगा, या तो कभी स्टेप एक्सप्रेशन ठीक देगा तो स्टेप ठीक नहीं कर पाएगा। तो मैं बहुत मानता हूँ उसको कि एक्टर जो कर सकता है उससे वही कराओ, उससे ज़्यादा कराने के लिए फिर आप एक महीने की रिहर्सल करो या 10 महीने की रिहर्सल करो या 10 दिन की रिहर्सल करो। सो मैंने इसमें भी इमरान को देख के, सयाली और गीता को देख के मैंने उस तरीके से स्टेप बिठाया हुआ जो कि वो कर सकें और अच्छी तरह से। ट्रेन टाइटल एक तो बहुत कैची है, जैसे आम आदमी की ज़ुबान पर चढ़ जाता है ट्रेन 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 करके, रोज़मर्रा की ज़िंदगी में ट्रेन है, और इस फिल्म से रेलेवेंस है कि बहुत एक इम्पॉर्टेंट जो कैरेक्टर है इमरान हाशमी और उसका जो एक एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर होता है जो उस फिल्म का बेस है, दैट हैपन्स ऑन अ ट्रेन, तो इस तरह से काफ़ी इम्पॉर्टेंट पार्ट प्ले करता है ट्रेन इस पिक्चर में। इट इज़ एन एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर बेसिकली, एंड इट्स अबाउट अ नॉर्मल मैन, एक जो कॉमन आदमी है जो जिसकी ज़िंदगी में काफ़ी टमॉयल है, मैरिज ऑलमोस्ट टूटने वाली है उसकी, और बेटी है जिसका एक प्रॉब्लम है, बहुत मेडिकल प्रॉब्लम है उसकी, डायबिटीज़ है उसे, हाई डायबिटीज़ है, और उसकी किडनी बार बार फेल हो जाती है, तो इस तरह का जो ट्रॉमा है उसकी ज़िंदगी में, और आदमी जो एक नेचुरली कंटाल चुका है ज़िंदगी से, ऊब चुका है, और ऐसे सिचुएशन में वो ज़िंदगी से भागना चाहता है, उसे एक ब्यूटीफुल लड़की मिलती है ट्रेन में, और वहाँ से ही गोज़ ऑन एन एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर। एक होता है कि ज़िंदगी में आप घर से प्रॉब्लम से इतना कंटाल जाते हैं एंड यू डोंट वांट टू फेस द प्रॉब्लम, यू रन अवे फ्रॉम द प्रॉब्लम, एंड ही इज़ ट्राइंग टू डू द सेम थिंग, ही रन अवे फ्रॉम द प्रॉब्लम एंड ही फाइंड्स अ ब्यूटीफुल गर्ल एंड फॉल्स इन लव विद हर। So this is very unusual kind of a thing because he's having a problem. It's not a problem between, it's problem basically of a common man's life and how he falls into this extramarital affair. इस गाने के लिए हम जानना चाहेंगे जब रेमो कर रहे हैं, रेमो का पहले वाला था जिसमें ही जाना था एक बार आ जाए इस बार, लेकिन पूरे पूरी पार्टी उंगली और हाथ का ऐसा कोई चक्कर नहीं है इसमें, ये पब सॉन्ग है बेसिकली, और ये पब इज बेस्ड इन बैंकॉक, शूटिंग दिस फिल्म बैंकॉक, सो ये बैंकॉक का ही सेट लगा हुआ है हमारा, and it's Anand ji jo is playing the boss of Imran Hashmi in this film, uski ek anniversary party hai, and yahan par Imran jo hai aata hai apni wife ke sath, and he sees
the lover. It's like the song is in between about relationship. जो एक इमरान का जो almost relationship टूट रहा है उसकी wife के साथ, but लोगों को दिखा रहा है कि नहीं अभी भी है कुछ हमारे बीच में. And here he notices the other girl. And जो interaction है तीनों के बीच में, it's that kind of a song with a disco number and pub number. Ready? Sa! 1, 2, 3!